माना कि मुश्किल है सफर पर सुन ओ मुसाफिर हो, कहीं अगर तू रुका तो मंजिल। अभी भी ख्वाहिशें कई बाकी है, थमने का वक्त अभी आया नहीं। ये जो आपको तूफान नजर आ रहा है वो बस एक हल्के हवा का झोंका है। अपने असल पंख तो हमने अभी तक फैलाया नहीं। तुझे वक्त बदलना है। डरना तो बंदया